अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है हामिद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल HJ मोबाइल सोल्यूशन। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि टेक्नो स्पार्क 4 लाइट है, इसका जो इशू जा रहा है वो इसके स्पीकर का है। ठीक है, मैंने मुकम्मल इसकी जांच पड़ताल की, टोटल बोर्ड से भी चेक किया, इसके मदरबोर्ड से भी चेक किया। ठीक है, वो करने के बाद इसका जो हल निकला है ना, ये देखें, जूम आउट। इसका जो हल है वो नीचे भी कोई पॉइंट नहीं, यहाँ पर कैपेसिटर होते हैं दो, गौर से देखें। ये दो कैपेसिटर आपको नज़र आ रहे होंगे, जो कि एक रिमूव है, एक मौजूद है। ठीक है, एक कैपेसिटर नहीं था। ठीक है, दूसरा इधर तक सप्लाई होके थी, नीचे नहीं जा रही थी। तो हमने क्या किया, हमने जस्ट ये दोनों पॉइंट हैं स्पीकर के, हमने जस्ट यहाँ से दो जंपर लिए। ठीक है, और स्पीकर तक पहुँचा दिए। ठीक हो गया। नहीं करना यही है, ये देखें, गौर से देखें, ये दो पॉइंट आपको नज़र आ रहे होंगे, ये दो जंपर जा रहे हैं। ठीक है, जांच पड़ताल मुकम्मल बोर्ड को चेक करने के बाद यहाँ पर सप्लाई है स्पीकर की, ये दोनों पॉइंट स्पीकर के हैं, स्पार्क 4 लाइट के। अब यहाँ पर इसकी कंटिन्यूटी बिल्कुल ओके आ रही है। मैं आपको चेक करा दूँ मैं आपको, देखते रहें। ये देखें जी, ये हमारा एक पॉइंट है, ये मीटर की तरफ देखें, ये एक पॉइंट और ये दूसरा पॉइंट। ये हमारे स्पीकर की कंटिन्यूटी ओके, बिल्कुल ओके हो गई। ओके, अल्लाह हाफिज़। वीडियो के साथ जुड़े रहें।